नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बालाजी ELE चैनल में। आज हम आपको बताएंगे, एक हम सीलिंग फैन लेके आए हैं कस्टमर का सुबह सुबह, और इसमें देखो कितनी आवाज़ आ रही है। आवाज़ सुनाई दे रही होगी घुमाने के बाद। चलो हम इसे खोल के देखेंगे किस तरह की आवाज़ है, कैसे आवाज़ आ रही है, क्या प्रॉब्लम है दोस्तों इसमें, मोटर ठीक हमारी या नहीं दोस्तों। चलो हम इसे खोल के देखेंगे। कस्टमर कहा था चलते चलते रुक गया, आवाज़ करने लग गया था काफ़ी। चलो अब हम इसे खोल के देखेंगे दोस्तों क्या दिक्कत है। सबसे पहले हम इसे कैपेसिटर को खोल लेंगे इसके, और तारों को ध्यान रखेंगे। कई बार हम घर पे रिपेयर करते हैं और हमारे पास सीरीज नहीं होती है, तो हमारी जो मेन तार है येलो कलर की है, यानी कि मेन जो हमारी डायरेक्ट इसमें लगेगी सप्लाई में दोस्तों। चलो हमने खोल लिया है। ये दो वायर हमारी कैपेसिटर की है। स्टार्टिंग वायर हमारी नीली है, ब्लैक कलर की दोस्तों। ठीक है दोस्तों, रेड हमारी रनिंग है दोस्तों। चलो हमने तीनों वायर खोल लिए हैं। स्लीव को खोल कर रख देंगे अपने साइड में। चलो क्लैंप भी निकाल देंगे साथ ही साथ इसका। इसकी वायर को ऊपर निकालने के बाद हम इसे क्लैंप को निकाल देंगे। जो कंडेंसर क्लैंप हमारा दोस्तों काफ़ी गंदा हो चुका है ये। हमें देखनी है इसके अंदर आवाज़ कैसे आ रही है, किस वजह से आ रही है दोस्तों, क्या ख़राब है इसके अंदर जो ये आवाज़ ज़्यादा कर रहा है दोस्तों। ये देखो काफ़ी आवाज़ आ रही है, आपको सुनाई दे रहा होगा। पंखे के अंदर काफ़ी आवाज़ है। चलो अब इसे हम खोल लेंगे। खोलने से पहले कई बार क्या होता है, जो भाई हमारे नए हैं जिन्हें सेटिंग करनी नहीं आती है, दिक्कत होती है सेटिंग करने में पंखे की, तो एक यहाँ निशान लगा लेंगे इस तरीके से। ठीक है, इससे क्या हमारी आसान से सेटिंग हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों। ये देखो कुछ भाई जो नए हैं उनके लिए, ठीक है, इस तरह से कर लेंगे। जैसे मान लो हमने जो निशान लगाया है, इससे क्या फ़ायदा है, कई बार क्या है सेटिंग नहीं बैठती है और आवाज़ आने लग जाती है, वो रूटर सेट नहीं होता, तो इस चक्कर में हमने आपको निशान बता दिया ताकि हमारी बॉडी अच्छे से सेट हो जाए। ठीक है, सेम तीनों नट खोल लेंगे। नट खोलने के बाद मैं दिखाता हूँ दोस्तों आपको क्या कमी है, और आपको इसकी आवाज़ बंद करके दिखाऊँगा। चलो दोस्तों खोल लिया हमने। कई बार इस तरह पंखा फंस जाता है, तो क्या करते हैं हम दो पेचकस ले लेंगे इस तरीके से। इस तरह पेचकस फंसाएंगे दोनों साइड, और हल्का सा ऐसे जोर लगाएंगे। हल्का हल्का लगाना है दोस्तों ताकि हमारे टापे ना टूटें, ध्यान रखना इस चीज़ का। ये देखो हमने खोल दिया है, ये निकल गया हमारा टापा अलग। ठीक है दोस्तों, उसके बाद ये हमारी मोटर आ गई है बाहर। ठीक है, स्प्रिंग वगैरह निकाल लेंगे ताकि हमारी स्प्रिंग खो ना जाए दोस्तों। और आवाज़ चेक करेंगे किस में, देखो इसमें आवाज़ नहीं आ रही है दोस्तों। मैं से घुमा रहा हूँ, कोई आवाज़ नहीं आ रही है, मतलब इस पंखे इस बैरिंग के अंदर हमारी आवाज़ नहीं है। चलो हम दूसरा सेकंड वायरिंग चेक कर लेते हैं। हमने रूटर निकाला, रूटर निकालते समय ध्यान रखना है किस साइड से निकाला है हमने। ठीक है दोस्तों, इसी सेटिंग से होता है। कई बार हम ये रूटर को चेंज कर देते हैं तो हमारे क्या स्लॉट के अंदर गैप आ जाता है, जिससे हमारे पंखे में शिकायत आने लग जाती है। ठीक है, हमने उतारा इस तरह रख दिया। ठीक है, अब हम इसमें देखते हैं इसमें आवाज़ है क्या हमारे। ये देखो दोस्तों आवाज़ आ रही होगी, आपको सुनाई दे रहा होगा कितनी आवाज़ आ रही है। चलो दोस्तों, हमारा क्या है, हमारे पास पोलर नहीं है इसे बैरिंग निकालने का दोस्तों। मेरे पास तो है, बस जैसे सोचो आपके पास ना हो पोलर निकालने का। देखो ये वैसे हमारे पास पोलर तो है, पर आपके पास पोलर नहीं है और हमें ये बैरिंग निकालना है आसान तरीके से। तो किस तरह निकाल लेंगे दोस्तों, चलो मैं वो तरीका भी बता देता हूँ। हमें इस मोटर को नहीं छेड़ना है, कोई एक्स्ट्रा इस तरह का पंखा ले लेना है हमें। ठीक है, जैसे मान लो कोई वेस्ट पड़ा हो, जो वेस्ट साफट हो, या ऐसी सेम मोटर इतनी मोटी हो दोस्तों, तो किस तरीके से निकाल लेंगे। चलो मैं बताता हूँ कितनी सिंपल तरीका आपको, क्योंकि हमें निकालना है। जो ले एक एल्फी ले लेंगे इस तरह की, 4-5 रुपए की अपने जो भी आती है दोस्तों। चलो एलपी से क्या करना है, हमें हल्का सा इस पर घेर लेनी है और चिपका के टाइट कर लेना है। टाइट करने के बाद हम इसे देखो यहाँ फंसा देंगे। ठीक है, ये देखो हमने फंसा चुके हैं, ये फंस कर रेडी हो गया। ठीक है, 1 मिनट सूखने देंगे इसे। ठीक है दोस्तों, ये अब जो हमारा सूखे तैयार हो गया है। इस तरह की सापट लेनी है। सापट लेके हमें कहाँ रखनी है दोस्तों, चलो मैं दिखाऊंगा आपको कहाँ रखे हम मार रहे हैं चोट। ठीक है, पहले मैं निकाल देता हूँ। ये देखो दोस्तों, काफ़ी आसान तरीके से हमारा वायरिंग बाहर आ चुका है, टापा खाली हो गया है दोस्तों। तो मैंने कहाँ चोट रखे मारी थी आपको चलो बता देता हूँ। देखो जब भी वायरिंग निकालना हो हमें टापे में से, तो हमें यहाँ रख के चोट मारनी है। इससे क्या हमारा बैरिंग बाहर आ जाएगा, टापा अंदर बाहर रह जाएगा दोस्तों। बैरिंग बाहर आ गया, हमारा टापा अंदर रह गया।
यदि हम यहाँ रख के मारेंगे तो क्या है, हमारा बैरिंग इसी के अंदर रह जाएगा। मैंने यहाँ चोट मारी थी जिससे कारण क्या है, हमारा टापा बाहर आ गया था दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो अब हम क्या करेंगे, आसानी से इसका बैरिंग नया डाल देंगे इसके अंदर। ठीक है, नया डाल देता हूँ। चलो मैं दिखा देता हूँ आपको किस तरह डालेंगे। चलो हमने बैरिंग ले लिया है, 1 नंबर का लेना दोस्तों में, 6200 1 नंबर का बैरिंग लेना है दोस्तों में। चलो दोस्तों हमने 1 नंबर का बैरिंग ले लिया है। बैरिंग लेके हम पहले इसे टापे में फंसा लेंगे, सेम जिस तरीके से हमने निकाला था सेम उसी तरीके से हम इसे फंसा लेंगे दोस्तों। चलो ये हमने फंसा दिया है इसमें। तो चोट मारने का तरीका हमें सीधे साफ इस पर रख के चोट मारनी है, यहाँ नहीं रखना है। इससे क्या हमारी आवाज़ आने का खतरा बना रहता है। देखो हमने बैरिंग बदल दिया, आवाज़ बंद हो गई दोस्तों। अब हम क्या करेंगे, बैरिंग ऊपर वाला चेक करेंगे, ऊपर वाला हमारा ठीक है दोस्तों, कोई आवाज़ नहीं है और ज़्यादा हम छेड़ेंगे नहीं क्योंकि हमारे कागज़ झड़ जाएंगे। चलो दोस्तों हमने बैरिंग डाल दिया है। चलो बैरिंग डालने के बाद देखो हम देखते हैं किस तरह फिट करते हैं। हमारी आवाज़ बंद है, अब किसी प्रकार से कोई आवाज़ नहीं आ रही है। चलो हम स्प्रिंग पहले लगा लेंगे, स्प्रिंग हमने लगा लिया है दोस्तों। और इसका जो ये वार्सल था, इस तरह वार्सल भी लगा लेंगे। नीचे की सीट को ध्यान देना है कि हमारी सीट लूज ना हो, तो इसका के लिए हम क्या करेंगे, हल्का से कट मार लेंगे, हल्का हल्का सा मार लेंगे, ज़्यादा नहीं दोस्तों, ताकि हमारा वायरिंग लूज ना रहे। कई बार क्या कुछ वायरिंग में सीट ऊपर नीचे हो जाती है। ठीक है, चलो हमने कट मार लिया है, अपना स्प्रिंग फंसा देंगे। स्प्रिंग जरूर लगाएं, मैंने हर वीडियो में आपको बताया जैसे कि। चलो कवर को लगा लेंगे हम इसी तरीके से जैसे हमने खोला था ये। और अपना जो मैंने निशान दिखाया था आपको दोस्तों, निशान की तरफ लगा लेंगे। ये दिख रहा होगा आपको निशान, ठीक है, ये रहा निशान। चलो अब हम इसे टाइट कर लेंगे उसी तरीके से जैसे खोला था, निशान मिला के। ठीक है, ये लो हमने निशान पे निशान मिला के फिट कर दिया है। हल्की सी से चोट मार देंगे और अपने नट लगा देंगे दोस्तों। उसके बाद देखते हैं हम इसमें आवाज़ है या नहीं है दोस्तों, क्योंकि हमने नए वायरिंग डाल दिया इसमें। और वायरिंग जो हमारा था नीचे वाला ख़राब हो चुका था, काफ़ी जाम हो गए। अब हम देखेंगे इसमें आवाज़ है हमारी, नहीं है दोस्तों। और इसे पूरा तरीके से फिट करने का तरीका आपको पता ही है, मैंने बता भी रखा है कुछ वीडियो में। एक हाथ से घुमाते रहना है इस तरीके से और नट टाइट करते रहना है, हमें घुमाते भी रहना है, नट भी टाइट करते रहना है दोस्तों। बजाज कंपनी का हमारा स्लिंग फैन है दोस्तों, 48 इंची। ये दोस्तों हमारा कति टाइट हो गया है, फुल टाइट करते रहना है। देखो दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ उसमें आवाज़ है नहीं है। देखो सीलिंग फैन हमारा घूम रहा है, आवाज़ 1% भी आवाज़ नहीं आ रही है दोस्तों। अब मतलब नीचे का जो वायरिंग ख़राब था हमारा, इस वजह से ये आवाज़ कर रहा था चीची। वायरिंग डालते हुए हमारा ठीक हो गया है। चलो अब हम इसका जो ये कंडेंसर होल्डर है इसे लगा लेंगे, सेम उसी तरह से इसकी वायरिंग कर लेंगे जैसे हमने खोली थी। बड़ा आसान तरीका था हमारा खोलने का, लगाने का। चलो दोस्तों अब इसके वायर टाइट कर लेंगे हम। एक येलो में जुड़ा हुआ था हमारा, जैसा कि आपने स्टार्टिंग में देखा था, और एक ब्लैक में था दोस्तों हमारा। चलो उसकी मेन चेक कर लेंगे कौन सी है। जो हमारी कॉमन वायर थी दोस्तों हमारी, वो रेड कलर की थी। कैपेसिटर भी इसका वीक है, काफ़ी स्लो मोशन में चल रहा है ये। चलो एक बार फिर भी चेक कर लेते हैं मीन। चलो दोस्तों कनेक्शन वगैरह हमने कर दिया है। तो कैसी लगी जानकारी आपको? ये हमारी आवाज़ बंद होगी, इसमें आवाज़ थी काफ़ी, वो हमने आवाज़ कती बंद कर दी दोस्तों।